बार की बात है, बिल्ली माँ ने अपने बेटे म्याऊ से कहा, बेटा सुबह सुबह उठकर स्कूल जाओ, वरना टीचर तुम्हें भूल जाएंगे। म्याऊ बोला, माँ आज रविवार है। माँ चौंकी, ओह, तो फिर उठो और कमरे की सफाई कर लो। म्याऊ आंखें मटकाकर बोला, माँ रविवार को तो आराम करना चाहिए। माँ मुस्कुरा कर बोली, माँ के राज में रविवार भी वर्कवार होता है। म्याऊ बोला, माँ आप तो सुपर वुमन हो, लेकिन छुट्टी तो मुझे भी दे दो।